कभी शिव के आगे रोकर देखो, सारी दुनिया के आंसू हल्के लगेंगे। जो व्यक्ति शिव के चरणों में टूटकर बिखरता है वो फिर संसार में कभी नहीं टूटता, क्योंकि जिस दिन तुमने सच्चे मन से महादेव को पुकार लिया उस दिन तुम्हारे दुख तुम्हारी शक्ति बन जाते हैं, तुम्हारे आंसू तुम्हारा कवच बन जाते हैं और तुम्हारा टूटा दिल खुद शिव का आसन बन जाता है। मनुष्य तब सबसे मजबूत होता है जब वह सबसे ज्यादा टूटा होता है, पर फिर भी शिव को पकड़कर बैठा होता है, क्योंकि शिव केवल मंत्रों से नहीं वेदना से मिलते हैं। वो तुम्हारे टूटे मन में है, तुम्हारे कांपते होठों में है, तुम्हारे हे महादेव कहने में है। और जब तुम शिव से अपने आंसुओं की भाषा में बात करते हो तब वो तुम्हारे लिए वो